वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। मैं हूँ यश और आप देख रहे पवन बर्मन चैनल। तो चलिए आज मैं खेलने वाला फ्री फायर। सब लोग मुझे कमेंट कर रहे थे कि फ्री फायर खेलो फ्री फायर खेलो फ्री फायर एक बार खेल के दिखाऊं। तो मैंने सोचा कि चलो एक बार खेलता हूँ। मैं मतलब पता है मैं बहुत आगे चला गया था। लैग होने की वजह से मैं बहुत पीछे आ गया। अचानक से एक लैग हो गया, मेरे पास बहुत कुछ आ गया था। चलिए आज हम लोग ये खेलने वाले हैं। चलिए लोन वुल्फ। तो फटाफट से स्टार्ट करते हैं। हम लोग का स्टार्ट हो गया। चलिए हम लोग 3 मैच इंटरनेट प्रैंक करेंगे, फिर उसके बाद पूरा मारेंगे। चलिए बस 3 मैच। सबको मैं हटाते जा रहा हूँ। कब आएगा बंदा? चलिए नूब जैसा खेलेंगे, आगे चलते नूब जैसा खेलेंगे। मतलब हारना है हम लोग को। गन का इस्तेमाल एकदम नहीं करेंगे। बंदा को लग रहा है ना क्या मतलब बंदा भाई, क्या मतलब कुछ भी भाई। अद्भुत है बंदा, ये भी गजब है। चलिए इसको। अबे गया ये। हैप्पी मतलब क्या है, खेलना था ये लोग खुद हरा दिया भाई। गजब है। चलिए एक बार करते हैं। जाऊंगा जल्दी। इस बार हारूंगा। बंदा को बोलूँगा। अरे तो आ जा। ये मर जाएगा। अच्छा अरे अच्छा मार नहीं सकते। मारना नहीं। मार दूं क्या? नहीं मारूंगा। भाई आ जाओ। ये क्या नूब बंदा है। आजा। अच्छा चलिए कुछ तो पागलपंती किया भाई। नूब बंदा है ये तो। क्या खेल? हाँ चल टीम अप कर लिया हम लोग। गजब है भाई। लास्ट में देखते कौन अपना वो करेगा, कौन लास्ट में हारेगा कौन। क्या ये टीम अप छोड़ देगा? बंदा तेज है। जोन आ रहा है। जोन सामने आ गया बहुत। बहुत स्पीड से आ रहा है जोन। गया वो गया। अच्छा हमको अंदर जाना है। हमको रिवाइव वाला करना पड़ेगा। वो कैसे नहीं मरा? अरे भाई कोई अच्छा छोड़ो कोई नहीं। हम वैसे भी हम लोग को टीम अप नहीं करना था। हम लोग को वो करना था क्या, तो 3 मैच हारना था भाई। क्या कर अब हम लोग यही करेंगे। 3 मैच हारेंगे फिर हारेंगे। बंदा ठीक नहीं खेल रहा है। हल्का सा खेल। ये मैच से शायद निकलना पड़ता हूँ। चलिए ये मैच से निकलता हूँ। ये बंदा ठीक नहीं खेल रहा है। चलिए मस्त नहीं निकलूँगा थोड़ा देर बाद। बंदा अच्छा खेल रहा है। हाँ ये अच्छा नहीं खेल रहा भाई।
मैं निकल रहा हूँ, मैं जा रहा हूँ। तो गाइस मैं निकल गया। ये बंदा ठीक ही नहीं खेल रहा था, गजब बंदा खेला। मतलब मैं टीम अप किया, फिर उसके बाद क्या, कुछ करना ही नहीं है। मैं और एक बार खेलता हूँ, इस बार कुछ मिल जाए शायद। चलिए कुछ तो आज बंदा मिल रहा है, इस बार मिलना। बंदा ठीक ही नहीं खेला था पिछला वाला, गजब खेला मतलब। अच्छा ले लिया, चलो। बंदा मारा है। हाँ ठीक है। राइट KGF है, KGF प्रो। अच्छा KGF प्रो, देखते हैं अभी कितना प्रो करता है KGF प्रो। चलिए देखिए जरा KGF प्रो कितना प्रो करता है। ले तू। अच्छा बॉक्सिंग की करेगा, आजा आजा बेटा आजा, हमको नहीं मार पाएगा तू। चल मर जाता हूँ तेरे खातिर। ये मैच भयानक था, मरना था भाई। मैं भी क्या कर दिया। चलिए पता नहीं अभी कौन सा मैसेज आया था, शायद कॉल आया था। छोड़िए, AWM एक बार करते हैं। चलिए AWM से एक बार करते हैं, देखते क्या बंदा जीत पाएगा। इंटरनेट प्रैंक नहीं करूँगा मैं, छोड़ देता हूँ, AWM के साथ करता हूँ। चलिए अरे बंदा ने मारा। वाह क्या खेला भाई। इमोट दिखा रहा है, इमोट दिखा रहा है ना, इमोट दिखा रहा है। तेज है। चलिए कोई नहीं, जीतेंगे हम लोग। यो जोगिंदर, थारा भाई जोगिंदर। और बेटा कहाँ भागेगा तू। गया, तेज बन रहा है। चलिए और एक मैच बस, ये मैच हारूंगा, ये मैच मैं हारूंगा, और 2 मैच हार जाऊंगा अभी, और 2 मैच हार जाऊंगा। चलिए बंदा तेज बन रहा था। बहुत तेज बन रहा था। अब इंटरनेट प्रैंक नहीं करूँगा, मज़ा नहीं आता है। ये लास्ट है, ये मैच जीत जाऊँगा। चलिए ये कर लेता हूँ, ये गन साज खेलते। चलिए ऑइट क्या स्किन है, क्या स्किन है।
भाई एपिक, पूरा एपिक। हेलो गाइस, बाय बाय। चैनल पे न्यू है तो लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए, कमेंट करिएगा न्यू वीडियो मैं कौन से गेम पे बनाऊं। चलिए बाय बाय।